हेलो एवरीवन। तो आज की इस वीडियो में हम लोग इन चारों रूबिक्स क्यूब पर सबसे पहले हम लोग इंडियन फ्लैग बनाएंगे। इस पर हम लोग इंडियन फ्लैग, उसके बाद हम लोग डॉट पैटर्न, उसके बाद क्यूब ने क्यूब पैटर्न, और इस पर भी हम लोग डॉट पैटर्न बनाकर चेक करेंगे कि हम लोग का किस तरह का लुक आता है। तो आज की इस वीडियो हम लोग 2x2 पर भी क्यूब ने क्यूब पैटर्न बनाने वाले हैं, जो बिल्कुल भी अट्रैक्टिव दिखाई देता है। मैं आप लोगों को आज की इस वीडियो में आपको क्यूब ने क्यूब इस वाले 2x2 पर क्यूब ने क्यूब पैटर्न बनाकर दिखाऊंगा, और इन चारों पर हम लोग अलग अलग पैटर्न ट्राई करेंगे। आज की इस वीडियो में मैं कई सारे पैटर्न को इन रूबिक्स क्यूब पर ट्राई करने वाला हूँ। अगर आप लोगों को सीखना है कि डॉट पैटर्न, इंडियन फ्लैग, क्यूब ने क्यूब पैटर्न, क्यूब ने क्यूब पैटर्न, क्यूब ने क्यूब ने क्यूब पैटर्न, क्यूब ने क्यूब पैटर्न कैसे बनाया जाता है, अगर आप लोगों को सीखना है तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूँगा, वहाँ से जाकर आप लोग सीख लीजिएगा, या तो आप लोग मेरे चैनल पर जाकर आसानी से सीख सकते हैं। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग इस वाले क्यूब पर, इसको भी मैं किनारे करता हूँ, और इस वाले क्यूब पर मैं ट्राई करता हूँ सबसे पहले इंडियन फ्लैग। तो इंडियन फ्लैग कैसे बनाया जाता है मैं आप लोगों को सिखा दूंगा। होल्डिंग पोजीशन हम लोग को इस तरह रखना कि हम लोग का ब्लू फ्रंट हो और वाइट टॉप पर हो, और इसको हम लोग एक बार इधर मूव करना और नीचे वाले लेयर को 2 बार। इसको हम लोग नीचे लाएंगे, इसको उधर भेजेंगे, फिर इसको ऊपर करेंगे, फिर इसको इधर भेजेंगे, फिर इसको नीचे, फिर इसको हम लोग नीचे करेंगे, फिर वाइट को हम लोग इधर भेजेंगे उसके अपोजिट, फिर इसको ऊपर, फिर वाइट का सही कर देंगे। देखिए हम लोग का इंडियन फ्लैग आसानी से बन गया, जो बिल्कुल भी अच्छा दिखाई दे। आप लोग देख लीजिएगा कि हम लोग का इंडियन फ्लैग बनकर तैयार हो चुका है। तो हम लोग फर्स्ट पैटर्न देख चुके हैं, और हम लोग सेकेंड पैटर्न देख लेते हैं। सेकेंड पैटर्न इस पर मैं ट्राई करने वाला हूँ डॉट पैटर्न। तो यहाँ से मैं सबसे पहले डॉट पैटर्न आप लोगों को बना कर दिखा देता हूँ। तो हम लोग का डॉट पैटर्न बनकर तैयार हो गया। बस हम लोग का एक सेंटर पीस निकल चुका है, उसको मैं अभी लगा देता हूँ। तो हम लोग का डॉट पैटर्न बन चुका है। देखिए काफ़ी हम लोग का अट्रैक्टिव दिखाई दे रहा है। आप लोग देख लीजिए, जो काफ़ी अच्छा पैटर्न है। आप लोग अपने क्यूब पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस वाले पैटर्न को। और डॉट पैटर्न बनाना काफ़ी आसान है। बस आप लोग देखिए इस तरह हम लोग को करना है, और बार बार अगर यही रोटेशन लगाते रहें तो आप लोग आपका क्यूब भी लास्ट में सॉल्व हो जाएगा, और आप डॉट पैटर्न भी आसानी से बना सकते हैं। अब हम लोग इस वाले क्यूब पर क्यूब ने क्यूब पैटर्न बनाकर देखते हैं। तो सबसे पहले मैं इस तरह करके बनाऊंगा तो काफ़ी अच्छा बनेगा। सबसे पहले हम लोग का है F, फिर L, फिर F, फिर U प्राइम, R, U, F2, L2, U प्राइम, L प्राइम, B, D प्राइम, B प्राइम, L2, लास्ट में U। देखिए हम लोग का क्यूब ने क्यूब पैटर्न बन चुका है, जो बिल्कुल भी मतलब अट्रैक्टिव, एक अच्छा, मतलब इसका लुक काफ़ी अच्छा दिखाई दे रहा है। आप लोग देख लीजिए, ये हम लोग का क्यूब ने क्यूब पैटर्न बन चुका है। एक हम लोग का एक पहले क्यूब है, फिर उसके अंदर भी हम लोग का एक क्यूब है। देखिए हम लोग का इधर ब्लू है, इधर ऊपर वाला येलो है, और ये वाला रेड है। तो हम लोग का कुछ इसे हम लोग क्यूब ने क्यूब पैटर्न बोलते हैं। और इस पर मैं अभी डॉट पैटर्न बनाकर दिखाया था मिरर क्यूब का, मतलब इसमें मैं अभी फर्स्ट टाइम इस पर ट्राई करने वाला डॉट पैटर्न। तो मैं डॉट पैटर्न से बनाकर देखता हूँ कि मतलब इस पर किस तरह का लुक। तो हम लोग का डॉट पैटर्न बन चुका है। आप लोग देख लीजिए डॉट पैटर्न कुछ मिरर क्यूब में कुछ इस तरह का लुक आता है डॉट पैटर्न में। आप लोग देख लीजिए कि इसका सेंटर पीस हम लोग का बस चेंज हुआ है। डॉट पैटर्न हम लोग का सेंटर पीस ही चेंज होता है। आप लोग देख लीजिए हम लोग का डॉट पैटर्न बन चुका है। तो मैंने मिरर क्यूब में डॉट पैटर्न बनाया कर दिखाया। अब मैं इस वाले क्यूब पर आप लोगों को क्यूब ने क्यूब पैटर्न बनाकर दिखाने वाला हूँ। तो हम लोग इसको होल्डिंग पोजीशन इस तरह कर लेंगे। पहले मैं क्यूब ने क्यूब पैटर्न बनाता हूँ। सबसे पहले हम लोग का है फार्मूला F, फिर L, फिर F, फिर U प्राइम, फिर R, फिर U, फिर F2, फिर हम लोग का है L2, फिर U प्राइम, L प्राइम, B, D प्राइम, फिर हम लोग का है B प्राइम, फिर लास्ट में L2, और उसके बाद U। देखिए हम लोग का क्यूब ने क्यूब पैटर्न बन चुका है, जो बिल्कुल भी अट्रैक्टिव दिखाई दे रहा है। अगर आप लोगों को सीखना है कैसे मैंने बनाया, तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, तो वहाँ से जाकर आप लोग सीख लीजिएगा। तो हम लोग का क्यूब ने क्यूब पैटर्न बन चुका है, और मुझे इसके अंदर क्यूब ने क्यूब पैटर्न बनाना है। तो सिंपली मैं इसे ट्विस्ट कर दूँगा। अब देखिए हम लोग का इसे हम लोग बोलेंगे अब क्यूब ने क्यूब पैटर्न। पहले हम लोग का क्यूब ने क्यूब पैटर्न था, फिर मैंने इसको ट्विस्ट कर दिया क्यूब ने क्यूब पैटर्न। मैं वापस इसको सही कर दूँगा। हम लोग का वापस क्यूब ने क्यूब पैटर्न बन चुका है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको इन चारों रूबिक्स के ऊपर अलग अलग पैटर्न बनाकर आप लोगों को दिखाया। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कर देना, चैनल पर तो सब्सक्राइब कर देना। फिर मिलते हैं कितने इंटरेस्टिंग वीडियो पे। अगर मेरा कंटेंट आप लोगों को अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और जो डॉट पैटर्न इस मिरर क्यूब में दिखाई दे रहा है बिल्कुल भी मतलब अलग एक अच्छा सा लुक दिखाई दे रहा है। तो फिर मिलता है कितने इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।